नमस्कार, मैं कवित्री वीणा शर्मा सागर आप सभी का अभिनंदन करती हूँ। कविता की इस अनंत यात्रा में अपनी कुछ रचनाएं आप तक पहुंचाऊंगी। पिछली बार मैंने कृष्ण की पाती, द्वारिकाधीश भगवान श्री कृष्ण की पाती राधा रानी के नाम पर आप सब तक पहुंचाई थी। राधा रानी ने जब वो पत्र पढ़ा, कृष्ण की पाती पढ़ी, तो उन्होंने प्रत्युत्तर में द्वारिकाधीश को क्या पाती लिखकर भेजी होगी, वही कविता के रूप में आप तक पहुंचा रही हूं। आप लोग अपनी प्रतिक्रियाओं से बताइएगा कि आपको कैसी लगी। राधा की पाती। क्या कहूं, कान्हा या राधा प्राणेश्वर? कि क्या कहूं, कान्हा या राधा प्राणेश्वर? किसने लिखा है ये भ्रमर गीत में कि मैं बावरी सी पगलाई सी घूमती हूं वृंदावन में? किसने लिखा ये भ्रमर गीत में कि मैं बावरी सी पगलाई सी घूमती हूं वृंदावन में? मैं और विरहिणी? नहीं कान्हा, मैं विलग हुई कब तुमसे, सबकी आंखें देख रही थी एक सर्वथा भिन्न और छद्म दृश्य। सबकी आंखें देख रही थी सर्वथा भिन्न और छद्म दृश्य कि जा रहे हो तुम निर्मोही होकर, मारकर ठोकर सभी के हृदय पर। किंतु मुझे याद है वो दृश्य, किंतु मुझे याद है वो दृश्य जब तुम विचलित थे सभी को कर्म पथ पर त्यागने की विचार मात्र से। याद है ना वो एकांत, याद है ना वो एकांत जब तुमने मना कर दिया था काका अक्रूर के साथ गमन हेतु। याद है ना वो एकांत जब तुमने मना कर दिया था काका अक्रूर के साथ गमन हेतु। मेरे चरण पकड़कर अश्रु बहाए थे, रोक लो राधा मुझे रोक लो, अब का गया कभी नहीं लौटूंगा। मैंने देखे थे तुम्हारे कोमल हृदय के टुकड़े टुकड़े होते, लहूलुहान आंखें तुम्हारी आज भी घूमती हैं मेरी आंखों में। मुझसे दूर होने के विचार मात्र से तुम्हारे ध्येय के महल ध्वस्त हो गए थे। कि याद है ना वो दृश्य जब तुमने काका अक्रूर के साथ गमन हेतु मना कर दिया था। मेरे चरण पकड़कर अश्रु बहाए थे, रोक लो राधा मुझे रोक लो, अब का गया कभी नहीं लौटूंगा। मैंने देखे थे तुम्हारे कोमल हृदय के टुकड़े टुकड़े होते हुए, लहूलुहान आंखें तुम्हारी आज भी घूमती हैं मेरी आंखों में। मुझसे दूर होने के विचार मात्र से तुम्हारे ध्येय के महल ध्वस्त हो गए थे। भूल गए थे पल भर में तुम कर्म पथ, भूमि पर गिरे हुए उस प्रेम से लबालब भरे शाम को इसी श्यामा ने अपनी बाहों में थामा था ना। और टूटे हुए हृदय के समस्त टुकड़ों को बीन कर झोली में लिया था मैंने ही। अपने होठों के स्पर्श से एक एक टुकड़े को कितने जतन से जोड़ा था मैंने, और अपने बाहुपाश में लेकर भूमि से उठाया था सृष्टि के रचयिता को। कितने जतन से जोड़ा था मैंने एक एक टुकड़े को, और अपने बाहुपाश में लेकर भूमि से उठाया था सृष्टि के रचयिता को। जिस मस्तक के सामने सूर्य चंद्र समस्त सृष्टि अनगिनत नक्षत्र कण कण शीश झुकाते हैं, उसी मस्तक को चूम कर अपने व्याकुल हृदय से लगा लिया था मैंने। याद है ना बावरे तो थे तुम सच में, याद है ना बावरे तो थे तुम सच में, लिपट गए थे लता स्वरूप। नहीं जी सकूंगा राधे नहीं जी सकूंगा तुम्हारे बिना, श्वास कैसे लूंगा। याद है ना बावरे तो थे तुम सच में, लिपट गए थे लता स्वरूप। नहीं जी सकूंगा राधे नहीं जी सकूंगा तुम्हारे बिना, श्वास कैसे लूंगा। प्राण त्याग सकता हूं पर तुम्हें नहीं श्यामा नहीं। तब मैंने हथेली से बंद किए तुम्हारे ज्योतिपुंज लोचन, तब मैंने अपनी हथेली से बंद किए तुम्हारे ज्योतिपुंज लोचन, और पुष्प सरीखे होठों पर रख दिए अपने होठ। और तब एकाग्र हुए तुम उस छलिया से, उस बावरे को वश में कर, उस छलिया को उस बावरे को वश में करने का ये उपाय सीखा था मैंने उसी से। इसी प्रकार अपने वश में, इसी कपट से अपने वश में कर लेते थे तुम मुझे। और फिर याद दिलाया मैंने तुम्हें तुम्हारे कर्म पथ का रहस्य, और तुमने सुना भी वो रहस्य मेरी धड़कनों के माध्यम से। जब रथारूढ़ हुए तुम तो फिर पलटे थे व्याकुल व्यथित होकर। आंखों में अश्रु कहाँ थे, रक्त बह रहा था तुम्हारे हृदय का।
जब रथारूढ़ हुए तुम तो फिर पलटे थे व्याकुल व्यथित होकर। आंखों में अश्रु कहाँ थे, रक्त बह रहा था तुम्हारे हृदय का। अपराधी भाव स्पष्ट दिखाई दिया था तुम्हारे नैनों में। सभी के उफनते प्रेम को बीच मझधार में छोड़ देने का अपराध भाव। तब अपने नैनों की डोरी से बांध कर बहुत ही कठिनाई से खींचा था तुम्हारा ध्यान मैंने। याद दिलाया था तुम्हें कि मैं कहाँ हूं तुम्हारी प्रेयसी। याद दिलाया था मैंने तुम्हें कि मैं कहाँ हूं तुम्हारी प्रेयसी। हम दोनों मिलकर ही तो बनते हैं साक्षात प्रेम। मैं कहाँ हूं तुम्हारी प्रेयसी, हम दोनों मिलकर ही तो बनते हैं साक्षात प्रेम। हमारे मिलन से ही तो प्रकट हुई है ये सृष्टि। तुम मेरी उंगलियों को छूते हो तो आकार लेती है नन्ही कलियां। हमारे मिलन से ही तो प्रकट हुई है ये सृष्टि। तुम मेरी उंगलियों को छूते हो तो आकार लेती हैं नन्ही कलियां। तुम्हारे और मेरे नैन ना मिले तो भला क्या उदय हो सकता है सूर्य। पृथ्वी आज भी धारण करती है मेरी उतरन की चुनरियां। कभी हरित जो मिलन के बाद मैं उतार देती थी, कभी वो सतरंगी जो रंग दी थी तुमने ढीठ होकर होली के बहाने से, कभी बदरंग जो हो जाती थी तब जब तुम पल भर भी हुए मेरी आंखों से ओझल और मेरे प्राण आतुर हुए देह छोड़ने को। मैं तो सदा सदा से हूं तुम्हारी शक्ति, तुम्हारी आराध्या भी और साधिका भी। मैं तो सदा सदा से हूं तुम्हारी शक्ति, तुम्हारी आराध्या भी और तुम्हारी साधिका भी। नहीं समझ सकती कोई भी लेखनी तुम्हारे और मेरे प्रेम को। हम एकाकार हैं। नहीं समझ सकती कोई भी लेखनी तुम्हारे और मेरे प्रेम को। हम एकाकार हैं। मुझ बिन तुम नहीं और तुम बिन मैं संभव ही नहीं। मुझ बिन तुम नहीं और तुम बिन मैं संभव ही नहीं। तुम प्रेम का उदात्त भाव हो और मैं समर्पण। तुम व्याकुल प्रेम, मैं मिलन। तुम क्रोध हो साक्षात काल स्वरूप। तुम क्रोध हो साक्षात काल स्वरूप और मैं उस क्रोध की वल्गा। मैं ही तो हूं जो 100 अपराध तक रोकती हूं तुम्हें संयम बनकर। और मैं ही हूं जो 100 की गणना पूर्ण होने पर बन जाती हूं तुम्हारे हाथ में सुदर्शन चक्र, दुष्ट दलन हेतु। हम न कभी विलग थे, न हैं न होंगे। तुमसे मैं, मुझसे तुम, यही एकमात्र सत्य है। हम न कभी विलग थे, न हैं न होंगे। तुमसे मैं और मुझसे तुम, यही एकमात्र सत्य है। बाकी सब मिथ्या। तुम सर्वेश्वर हो, चराचर के एकमात्र स्वामी। तुम सर्वेश्वर हो, चराचर के एकमात्र स्वामी और मैं गौरवान्विता तुम्हारे स्वामिनी। तुम सर्वेश्वर हो, चराचर के एकमात्र स्वामी और मैं गौरवान्विता तुम्हारे स्वामिनी। समस्त सृष्टि है तुम्हारे अधीन और तुम्हें परम सुख मिलता है मेरी अधीनता में। समस्त सृष्टि है तुम्हारे अधीन और तुम्हें परम सुख मिलता है मेरी अधीनता में। तुम ईश हो, जगदीश, और मैं तुम्हारी भक्ति भी और तुम्हारी कृपा भी। तुम तक पहुंचने की राह मैं हूं और तुम तक पहुंचने की राह मैं हूं और तुम तक पहुंचकर ही मुझ तक पहुंचा जा सकता है। तुम श्वास हो, मैं प्राण। तुम आत्म हो, मैं हृदय की गति। मैं ही हूं तुम्हारे 5 अजन्य का उद्घोष। मैं ही बही थी कुरुक्षेत्र में गीता बनकर तुम्हारे मुख से। आज भी हिमगीर की तनया गंगा आकर चरण धो जाती है मेरे, लाती है मुट्ठी भर केसर, रचाती है महावर्षा मेरे पैरों में। आज भी आती है तुम्हारी सुगंध मेरी श्वास से। आज भी गूंजती है मुरली की तान मेरे रोम रोम में। आज भी नाच उठते हैं कदम लताएं कुंज गलियां साथ मेरे। नर्तन करती हैं समस्त दिशाएं मेरे पैरों के ताल पर। वो मुरली जो फिर कभी नहीं छुई तुमने एक बार त्याग कर, आज भी सजती है वो होठों पर मेरे। कृष्ण, सुनो ना, मेरी वो सौतन अब मुझे बहुत प्यारी लगने लगी है। वो मुझे बहुत प्रिय है। तुम्हारी राधा रानी।